तो दोस्तों इस एलईडी के बारे में मैंने आपको शॉर्ट्स में बताया था। चलिए आज को इसको रिपेयर करते हैं। इसमें इशू क्या है, प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम यह है कि इसके स्पीकर्स में साउंड नहीं आ रहा है। तो चलिए इसको डायग्नोस करने के लिए मैंने आपको पहले प्रॉब्लम दिखा देता हूँ। टीवी को ऑन करते हैं। ये मैंने किया टीवी को ऑन, और यहाँ से मैं एक पेन ड्राइव यहाँ पर लगा लेता हूँ आप लोगों को दिखाने के लिए कि इसमें साउंड इशू है। ठीक है दोस्तों, ये रहा इसका रिमोट मेरे हाथ में, मैंने इसको पकड़ लिया। ये रहा। आपको चलिए टीवी दिखाते हैं। रुकिए दोस्तों, ये देखिए दोस्तों, आप लोगों के सामने टीवी चालू हो चुकी है। ठीक है, अब इस टीवी को मैं थोड़ा सा इसके मोड पर ले जाता हूँ जहाँ पर मैं आप लोगों को प्ले करके दिखा दूँगा। मूवी के अंदर सी ड्राइव, NCS वीडियो, सॉरी इसमें थोड़ा सा मुझे बैक जाना पड़ेगा। ये रहा हमारा NCS वीडियो। तो इसको प्ले करते हैं। देखिए दोस्तों, आपके सामने वीडियो प्ले हो चुकी है। मैं थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर दूंगा इस वीडियो को, या कट कर दूंगा जहाँ से हमें टाइम लग गया है। आप लोगों का वीडियो में टाइम बचाएंगे। देखिए दोस्तों, आप लोगों को मेरा साउंड आ रहा है, तो इसका भी आना चाहिए था, नहीं आ रहा। इसका मतलब साउंड इशू है। तो इसको इशू डायग्नोस कैसे करना है आपको, मैं आपको 1 बाय 1 सिखाता हूँ। तो चलिए सबसे पहले इसको हम ऑफ़ कर लेते हैं। उसके बाद आप लोगों को इसको वापस से पलट लेना है जैसे कि पहले था ये। तो चलिए मैं पलट लेता हूँ। देखिए दोस्तों, मैं इसको ओपन कर लेता हूँ जिससे आपका वीडियो में टाइम बच जाए। इसको ओपन करके देखो दोस्तों, मैंने इसके स्पीकर्स के वायर कट करके बाहर निकाल लिए हैं। ऐसा आप लोगों को भी कर लेना है। जनरली होता क्या है, इसके स्पीकर ही मेनली ख़राब होते हैं। आईसी में ख़राब होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। मैं 1 मिनट आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर इसकी ऑडियो आईसी लगी है। वीडियो में आप लोगों को दिख रहा है कि नहीं दिख रहा पता नहीं, पर यहाँ पर इसकी ऑडियो आईसी लगी होती है। तो जनरली अगर ऑडियो आईसी अगर ख़राब हो तो उसके लिए भी मेरे पास सॉल्यूशन है। मैं नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों को वो भी बता दूंगा कि कैसे सेट करना है। अभी फ़िलहाल आप लोगों को इस तरीके के 2 स्पीकर लेने हैं, उन पर आप लोगों को वायर कनेक्ट करने हैं। और उसके बाद देखिए दोस्तों, मैं आपके सामने वायर कनेक्ट करता हूँ। थोड़ा सा पेस्ट ले लेते हैं इसमें हम। तो दोस्तों, मैंने स्पीकर के वायर जॉइंट कर लिए हैं। अभी आप लोगों को भी ऐसे कर लेना है। 90% टीवीज़ में यही प्रॉब्लम आती है कि इसके स्पीकर में फॉल्ट होता है। तो मैं एक बार इसको वापस से ऑन करते हैं, पेन ड्राइव इंसर्ट करता हूँ। तो अगर इससे डायग्नोस नहीं होता है, नए स्पीकर लगाकर भी काम नहीं होता है, तो आप लोगों को फिर ऑडियो आईसी के ऊपर काम करना पड़ेगा। तो चलिए इसको ऑन करता हूँ। पावर आ चुकी है यहाँ पर। मैं इसको वापस से रिमोट के थ्रू ऑन करता हूँ। देखिए दोस्तों, ये टीवी ऑन हो रही है, बट अब प्रॉब्लम ये है कि इन स्पीकरों को प्लेस करने में प्रॉब्लम होगी हमें। थोड़ा सा तो इश्यू होगा, आप लोगों को दिखाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होने वाली है मुझे। फिर भी मैं ट्राई कर रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैंने टीवी को अच्छे से पीछे की तरफ पलट लिया है। इसका स्पीकर इसके साथ ही आ गया था। हाँ, ये पलट चुका है। स्पीकर आप लोगों को अब भी दिख रहे होंगे ऊपर साइड पे। चलिए इसको थोड़ा कंट्रोल करते हैं, प्ले करते हैं कुछ। आप लोग देख सकते हैं इसमें साउंड आ चुका है। आप फील कर सकते हैं दोनों में साउंड आ चुका है। आप लोगों को सुनाई नहीं आ रहा होगा, मैं माइक के पास ले जाता हूँ। तो 90% टीवीज़ में मैं इसको ज़रा पॉज करता हूँ।
90% टीवीज़ में यही फॉल्ट होता है। बाकी ऑडियो आईसी का कोई प्रॉब्लम होगा तो नेक्स्ट वीडियो में हम उसे भी कवर कर लेंगे। थैंक यू, बाय बाय।